أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون صدق الله العظيم. انتہائی ادب و احترام کے لائق ہم سب کے مخدوم و مربی اس عظیم الشان اجلاس کے صدر محترم حضرت مولانا محمد ایوب صاحب سیدپوری دامت برکاتہم اسٹیج پر تشریف فرما، علماء کرام، مفتیان عظام، حفاظ کرام، اس جلسے کو سماعت کرنے والے انتہائی ادب و احترام کے لائق دوستوں، عزیزوں، بزرگوں، پردہ نشین، عزت دار ماں اور بہنوں اور اس علاقے میں چلائے جانے والے مکتب کے معصوم بچوں، جلسے کا عنوان ختم نبوت سے متعلق ہے، جو ہمارا انتہائی محبوب مشغلہ ہے. ہمارے برادر محترم، میزبان مکرم مولانا نصر اللہ خان صاحب رحمانی سے ہمیں یہ امید بالکل بھی نہیں تھی کہ وہ اتنی بڑی آزمائش میں یہاں لا کر ڈال دیں گے. دل کی عجیب کیفیت ہے، تقریروں کے کرتے ہوئے 20 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر گیا، لیکن آج تک کبھی ہم نے اکابر کے سامنے لب کشائی کی جرات نہیں کی. اس دور میں ہم اپنے ناقص علم میں اور کوتاہ معلومات میں اس زمانے کی مناسبت کی وجہ سے جس عظیم الشان سلسلے یعنی سلسلے تھانوی کو زمانے کے لیے نعمت غیر مترقبہ سمجھتے ہیں، اس سلسلے کے عظیم الشان بزرگ کی موجودگی میں اس طفل مکتب کو کھڑا کرنا یا بٹھا دینا اور یہ کہنا کہ اب تم بولو، بڑی آزمائش ہے. اور دوسری بات، حضرت اتنی دور سے تشریف لائے ہیں، عنوان براہ راست ہمارے عقیدے سے متعلق ہے، اس کے لیے سننے والوں میں بشاشت تو ہے لیکن وقت کے اندر گنجائش بہت کم معلوم ہوتی ہے. اسی لیے زیادہ لمبی گفتگو نہیں ہوگی، ہم سب کو حضرت سے سننا ہے. موجودہ دور کے حالات کی مناسبت سے چند ضروری باتیں، بنیادی باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کرنے کا ارادہ ہے. زیادہ تفصیل کا یہ موقع ہے نہیں اور نہ وقت اس کی اجازت دیتا ہے. آپ حضرات مغرب بعد سے بیٹھے ہوئے ہیں، 9:45 ہو رہے ہیں اور بہت جلد جلسے کو ختم بھی کرنا ہے. عزیز دوستوں، اللہ تبارک و تعالی نے اسلام کی بنیاد 2 چیزوں پر رکھی ہے، یا ہم جس دین پر عمل کرتے ہیں اس کا خلاصہ 2 چیزیں ہیں. ایک کا تعلق ہمارے جسم سے ہے اور دوسرے کا تعلق ہمارے دل سے ہے. ایک چیز باہر والوں کو نظر آتی ہے اور دوسری چیز سامنے والوں کو نظر نہیں آتی. جس چیز کا تعلق ہمارے جسم سے ہے، جو چیز دوسروں کو نظر آتی ہے، اس چیز سے آدمی کو جنت میں نعمتیں ملے گی، اور جس چیز کا تعلق ہمارے دل سے ہے، جو چیز نظر نہیں آتی، اس چیز کے بغیر جنت بالکل مل ہی نہیں سکتی. جس چیز کا تعلق ہمارے جسم سے ہے اسے کہتے ہیں عمل. قرآن پڑھنا ایک عمل ہے، ذکر و اذکار کرنا ایک عمل ہے، قربانی دینا ایک عمل ہے، نماز پڑھنا ایک عمل ہے، حج کرنا ایک عمل ہے.
ये सारे अमाल है जिनकी बुनियाद पर नेकियाँ मिलती है और जन्नत में मर्तबे मिलते हैं। लेकिन एक और एक चीज़ है जिसे अकीदा कहते हैं, अकीदे के बग़ैर जन्नत नहीं मिलती। जन्नत मिलने या न मिलने का फ़ैसला अकीदे की बुनियाद पर होगा, और अकीदा वही अकीदा मोतबर होगा जो अकीदा हमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला हो और आपके चहीते सहाबा से मिला हो। जो अकीदा अल्लाह के नबी से हटा हुआ होगा, जो अकीदा सहाबा किराम के अकीदे से हटा हुआ होगा, वो रद्दी के टोकरी की जीनत तो बन सकता है, लेकिन वो एक मुसलमान के दिल का अकीदा नहीं बन सकता। अगर किसी मुसलमान ने उसको अकीदा बना लिया है तो फिर वो गुमराही पर है। क़ुरान मजीद की जो आयत शरीफ आपके पास सामने पढ़ी गई, ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها, इस आयत के अंदर हमें यह हुक्म दिया जा रहा है कि तुम्हें जो दीन, जो शरीयत, जो अकीदा, जो अमल नबी से मिल रहा है उसी पर अमल करना है तुम्हें। वला تتبع أهواء الذين لا يعلمون, और जाहिलों की बातों पर, उनकी ख्वाहिशात पर या उनके गुमराह कुन ख्यालात पर तुम्हें अमल करना नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तरक तुफीकुम शरीयतिम बैज़ा, मैं तुम्हारे दरमियान में खुली खुली शरीयत, खुला दीन देकर जा रहा हूँ, छोड़ कर जा रहा हूँ। लैलुहा व नहारुहा सवा, जिस दीन के दिन और रात बिल्कुल बराबर है। हमारे जो दिन और रात है इसमें बहुत फ़र्क है, दिन रोशन होता है, रातों में अंधेरा होता है, लेकिन शरीयत मुताहरा की हर बातें बिल्कुल वाज़े है, खुली हुई बातें, और पूरा दीन हमारा किताबों में महफूज है, उलमाए रब्बानीयीन के कुलूब में महफूज है और उनकी ज़िंदगियों के अंदर ज़िंदा है। जो दीन अल्लाह के नबी ने हमें दिया है उसी दीन पर अमल करने का एतबार है। मुसलमान इस दुनिया के अंदर आजमाइश की घड़ियों के दरमियान में ज़िंदगी जीता है। इस दुनिया के अंदर हमारी सबसे बड़ी आजमाइश ये है कि जिस घड़ी के अंदर हमारे अकायद के साथ में सौदा कर लिया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, इन्नल हय्या ला तुमिनु अलैहिल फितना, मुसलमान जब तक ज़िंदा है उसके ऊपर फितने की तलवार लटकी हुई है। कब ये तलवार गिरेगी और मुसलमान के ईमान का गला कट जाएगा, कब ये तलवार गिरेगी और मुसलमान के दीन का सौदा हो जाएगा। इसीलिए हम सारे मुसलमानों का ये बुनियादी फरीज़ा है, नमाज पढ़ना फ़र्ज़ है, रोज़ा रखना फ़र्ज़ है, हज करना फ़र्ज़ है, ज़कात देना फ़र्ज़ है। नमाज दिन में सिर्फ़ 5 वक्त फ़र्ज़ है, हज पूरी ज़िंदगी में 1 दफ़ा फ़र्ज़ है, ज़कात साल में 1 दफ़ा फ़र्ज़ है अपने शरायत के साथ, रोज़े साल के 12 महीनों में सिर्फ़ 1 महीना रमज़ानुल मुबारक का महीने में फ़र्ज़ है, लेकिन अपने ईमान की हिफाजत करना हर लम्हा फ़र्ज़ है, हर घड़ी फ़र्ज़ है, हर सेकंड फ़र्ज़ है। ज़िंदगी का कोई वक्त, कोई लम्हा, कोई मिनट, कोई सेकंड ऐसा नहीं है जिसके अंदर मुसलमान ये कहे कि अब मेरे लिए ईमान की फ़िक्र करने की कोई गुंजाइश नहीं, या मैं अपने ईमान, अपने अकीदे की फ़िक्र से मुस्तग़नी हो गया। क्यों? इस वजह के सैयदना इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया, हज़रत का एक मशहूर मलफूज है, हज़रत के गोल्डन वर्ड्स में से एक जुमला है, हज़रत ने फरमाया कि जो मुसलमान अपने ईमान की फ़िक्र नहीं करता, मुझे इस बात का डर है कि कहीं उसका खातिमा कुफ्र पर ना हो जाए। अगर हम अपने ईमान की फ़िक्र नहीं करते तो हमारे बड़ों को ये अंदेशे थे कि कहीं ऐसे आदमी का खात्मा कुफ्र पर ना हो जाए। इसीलिए हकीमुल उम्मत मुजद्दिद मिल्लत मुर्शिद थानवी रहमतुल्लाह अलैह का करोड़ों का एक मलफूज है, सुनहरे हरूफ से लिखे जाने के काबिल है। आज इस इजलास से इस इजलास में शिरकत करने वाले हर भाई और हर बहन से मेरी गुजारिश है कि हज़रत मुजद्दिद थानवी रहमतुल्लाहि अलैह का ये मलफूज अपने कल्ब व जिगर पर लिख कर लेकर जाइए। बच्चे बच्चे को वो मलफूज याद दिला दीजिए, क्योंकि ये ऐसा मलफूज है जो इंशाअल्लाह हज़ारों किताबों के मुताले पर भारी होगा और पूरी इस्लामी तारीख में
शरीयत मुताहरा की हिफाजत अपने अकायद के तहफ्फुज़ पर बिल्कुल खरा खरा मलफूज है, बिल्कुल छोटा मलफूज है, चंद ही हरूफ उस मलफूज के अंदर आपको मिलेंगे। हज़रत ने फरमाया, कुफ्र को कुफ्र ना समझना भी कुफ्र है। मेरे साथ दोहराइए, कुफ्र को कुफ्र ना समझना भी कुफ्र है। जी, ईमान बिल्कुल खुला हो, खुला है, कुफ्र बिल्कुल खुला है, शिर्क बिल्कुल खुला है, सारी चीज़ें वाज़े है। अगर कोई बंदा कुफ्र को कुफ्र नहीं समझता तो वो बजाय खुद एक कुफ्र के अंदर गिरफ्तार है। इसीलिए मेरे भाइयों, कुफ्र को कुफ्र समझने के लिए और उससे अपने आप को बचाने के लिए हमें ये बात मालूम रहना ज़रूरी है कि वो कौन सी बातें हैं जो इस्लाम के अंदर अकायद के दर्जे में है, जिसके माने बगैर एक आदमी मुसलमान मुसलमान नहीं बनता। तो एक मुख्तसर लफ्ज़ों में आप इतना सा याद रख लें कि अकीदा किसे कहते हैं। अकीदा कहते हैं ऐसी बातों को जिन बातों का ताल्लुक इंसान के मज़हब से होता है और जो बातें दिल के अंदर होती है और जिसकी बुनियाद पर आदमी अमल करता है। अल्लाह के बारे में जितने अकीदे हैं, रसूलुल्लाह के बारे में जितने अकीदे हैं, अंबिया किराम के बारे में जितने अकीदे हैं, या आसमानी किताबों के बारे में, फरिश्तों जन्नत जहन्नम के बारे में जितने अकीदे हैं, हिसाब और किताब के बारे में जितने अकीदे हैं, ये सारे वो अकीदे हैं, वो बातें हैं जिसको आदमी अपने दिल से मानता है और उसी की रोशनी में आदमी अमल करता है। इसीलिए उलमाए किराम बयान करते हैं कि अकायद की बुनियाद तीन चीज़ें हैं। वैसे तो अकायद की बहुत सारी किस्में हैं लेकिन उसकी बुनियाद तीन चीज़ें हैं। पहली चीज़ है तौहीद, अल्लाह को एक मानना, और दूसरी चीज़ है रिसालत, पैगंबरों के सिलसिले को बरहक जानना, और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानना, और तीसरी चीज़ है फ़िक्र आखिरत। मुसलमान जो अमल भी करता है उसकी बुनियाद आखिरत के बाद वाली ज़िंदगी होती है। अगर हम नेकियां करते हैं तो आखिरत के बाद अजर पाने के लिए, गुनाहों से भी अगर बचते हैं तो आखिरत के बाद अजाब से अपने आप को बचाने के लिए, रज़ाए खुदावंदी के लिए, अल्लाह तबारक व तआला के गज़ब से अपने आप को बचाने के लिए। तो मेरे भाइयों, ये तो अकीदे की बुनियाद है, लेकिन इसके अलावा अकायद से मुतालिक बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिसका आज के ज़माने के अंदर हमें इल्म होना बहुत ज़रूरी। जब बात आती है पैगंबरों की, अल्लाह तबारक व तआला के बुरगुज़ीदा नबियों की, तो उसमें सबसे आखिरी नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अभी यहाँ पर शायरी अशआरों के अंदर आपको बताया गया कि मेरे नबी ने खुद बता दिया, ला नबी या बादी, कि मेरे बाद कोई दूसरा नबी नहीं आएगा, और नबी ना शरीयत वाला नबी ना गैर शरीयत वाला नबी, ना कोई नबी जिल्ली बनकर आएगा ना बुरूजी बनकर आएगा। हमारे नबी ने साफ लफ्जों में बयान फरमा दिया कि मेरे बाद दुनिया के अंदर 30 दज्जाल आएंगे, हर एक यह दावा करेगा कि मैं नबी हूं, हालांकि अल्लाह ने मुझे आखिरी नबी बनाया और मेरे बाद दुनिया में कोई नबी आने वाला नहीं। अगर दुनिया के अंदर नबूवत का सिलसिला जारी रहता तो मेरे नबी ने फरमाया, लौकान बादी नबीयन लकाना उमर, अगर मेरे बाद नबूवत का सिलसिला जारी रहता तो अल्लाह ताला सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को नबी बनाते, क्योंकि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो मिजाज था वो मिजाज नबूवत से हम आहंग था, ऐसी उनकी मर्ज़ी थी। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाहि अलैह ने लिखा कि कुरान मजीद के अंदर 34 आयतें ऐसी हैं जो अल्लाह तबारक व तआला ने सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मर्ज़ी पर नाजिल फरमाया। मकाम इब्राहिम के बारे में सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के दिल की राय थी, अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नाजिल फरमाई, वत्तखिदु मिन मकाम इब्राहिम इब्राहिम मुसल्ला। मुनाफिकीन के सरदार की नमाज जनाजा के बारे में सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की राय थी कि नहीं पढ़ी जानी चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नाजिल फरमा दी, ला तुसल्ली अला अहदिम मिनहुम मात अबदन वला तक़ुम अला क़ब्री। तो सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ऐसा मिजाज, ऐसी मर्ज़ी रखते थे, अम्बिया जैसा मिजाज था, लेकिन इसके बावजूद वो नबी नहीं थे। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अगर नबूवत जारी होती तो ये ज़्यादा हकदार थे नबी बनाए जाने के। और एक जगह पर आपने फरमाया, अगर नबूवत का सिलसिला जारी रहता
तो मेरी औलाद भी ज़िंदी रहती, हज़रत इब्राहिम भी ज़िंदा रहते, वो नबी बनाए जाते। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने नबूवत का सिलसिला आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म फरमा दिया। चुनाचे आज से 125 साल बेशतर इस मुल्क के अंदर एक मलऊन गुजरा है, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी नाम का। उस मलऊन का फितना इतना संगीन फितना है, इस्लाम की तारीख के अंदर सबसे बदतरीन फितना। ये मौका नहीं है उस फितने के तआरुफ़ का, बस आप मुख्तसर लफ्ज़ों में इतना सा समझ लें कि उस मलऊन ने अपनी किताब के अंदर लिखा है कि मैं खुदा उसी खुदा को मानता हूँ जिस खुदा ने मुझे नबी बनाया। यानी वो अपने आप को नबूवत के दावे के अंदर इतना बदमस्त बनाया हुआ था, वो कहता था खुदा वही है जिसने मुझे नबी बनाया, अगर इस खुदा ने मुझे नबी नहीं बनाया तो वो खुदा भी नहीं। इस तरीके से उसने खुदा की खुदाइयत का इनकार कर दिया और ऐसे ऐसे गंदे गंदे दावे उसने किए, क्योंकि उसका मिजाज ही था, वो चरसी करता था, गांजा पीता था, शराबी था, वाइन पिया करता था, नशे के अंदर, जुनून के अंदर पता नहीं क्या क्या वो गंदगियाँ, क्या क्या गिलाज़तें बकता था। एक जगह पर उसने कहा कि अल्लाह ताला ने मुझ पर वही उतारी और वही उतार कर ये कहा कि अना अंत मिन्नी बिमंजिलती वालिदी, कि ऐ ग़ुलाम अहमद क़ादियानी तू मेरे लिए मेरे बेटे जैसा है। हालांकि कुरान कहता है मत्तखदल्लाहु वलदन सुभाना, अल्लाह तबारक व ताला ने अपना बेटा किसी को नहीं बनाया। लम यलिद वलम यूलद, सूरह इखलास के अंदर हम पढ़ते हैं, छोटी सी सूरत है लेकिन उसके अंदर तौहीद का खुला हुआ बाब है। अल्लाह तबारक व ताला ना किसी से पैदा हुए हैं, ना कोई अल्लाह तबारक व ताला से पैदा हुआ है। ईसाइयों ने क्या कहा था, ईसाइयों ने सैयदना ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ईसा अलैहिस्सलाम का बेटा, अल्लाह का बेटा कहा था। वक़ालतिल यहूद उज़ैर इब्नुल्लाह वक़ालतिन नसारा अलमसीह इब्नुल्लाह, यहूदियों ने कहा कि उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं और ईसाइयों ने कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। मेरा अल्लाह क्या कहता है, ज़ालिका क़ौलुहुम बिअफ़वाहिहिम, ये इनकी ज़बानी बातें हैं, ये इनकी ज़बानी जमा खर्च है, अल्लाह तबारक व तआला का कोई बेटा नहीं है। लेकिन मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी एक जगह पर यह कहता है कि अल्लाह ने मुझे अब वही भेजी और ये कहा कि मैं अल्लाह का बेटा हूँ, और एक दूसरी जगह पर कहता है कि अल्लाह ने मेरी तरफ वही भेजी और ये कहा कि ग़ुलाम अहमद मैं तेरे घर पैदा होने वाला हूँ। यानी उसने अपने औलाद को एक जगह पर खुदा बना दिया और दूसरी जगह पर अपने आप को खुदा का बेटा बना दिया। इस किस्म का उसका फितना, वो तब से लेकर आज तक उसका फितना चल रहा है। लंदन में अंग्रेज़ों के गोद में बैठकर और इज़राइल के राजधानी में वो फितने का एक मरकज़ बना हुआ है। दूसरा मरकज़ लंदन के अंदर है, तीसरा मरकज़ पाकिस्तान के अंदर है, और ये तीन मराकज़ से ये फितना फैल रहा है। और अभी 3 दिन पहले इस फितने का जो मौजूदा दौर का खलीफा है मलऊन मिर्ज़ा मसरूर, उसकी जुर्रत और बेबाकी तो देखिए। वो कमबख्त ये ऐलान करता है कि आइंदा 300 साल के बाद पूरी दुनिया कादियानी हो जाएगी। इंशाल्लाह हम भी यकीन के साथ कहते हैं तो 300 साल के बाद का ख्वाब देखना छोड़ दे, इंशाल्लाह ये मुजाहिदीन खत्म नबूवत कमर बस्ता है और अपने सरों पर कफन बांध कर निकले हैं तेरे फितने को जड़ से उठाने के लिए। आइंदा 30 साल का अरसा आएगा, रुई जमीन से इंशाल्लाह तेरा फितना उखाड़ कर फेंक देंगे, इंशाल्लाह ये वादा है। और ये मेहनतें हैं, ये कुर्बानियां हैं, खादिमान खत्म नबूवत की, गुलामा ने खत्म नबूवत की। यह तो मसला हुआ खत्म नबूवत का। दूसरा, मेरे नबी ने फरमाया कि उर्ब कयामत अल्लाह तबारक व ताला दो बुजुर्ग शख्सियतों को दुनिया में भेजेंगे, एक तो पैदा होंगे और चंद सालों के बाद जाहिर होंगे, उनकी उम्र शरीफ जब 40 साल की होगी तो दुनिया में जाहिर होंगे, और दूसरे एक बुजुर्ग दुनिया में तशरीफ लाएंगे जो जिंदा उठा लिए गए थे और जिंदा आसमानों से उतारे जाएंगे, और वो होंगे सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम। पहले जो बुजुर्ग होंगे वो सैयदना महदी अलैहि रिजवान होंगे, उनके बारे में मेरे नबी ने फरमाया उनका नाम मेरे नाम जैसा होगा, यानी मेरे नबी का नाम मुहम्मद और वो आने वाले बुजुर्ग का नाम भी मुहम्मद होगा। मेरे नबी के वालिद का नाम अब्दुल्ला, उनके वालिद का नाम भी अब्दुल्ला होगा। मेरे नबी का जो खानदान, वो मेरे नबी के खानदान से होंगे और वो मेरे नबी के शहर यानी शहर मदीना में पैदा होंगे। 40 साल की उम्र में अल्लाह पाक उन्हें जाहिर फरमाएंगे, कल सुबह में जाहिर होना है, आज रात तक उनको भी पता नहीं चलेगा कि मैं महदी हूं। ये मेरे नबी ने एक बात बता दी, लेकिन अल्लाह के नबी के दुनिया से जाने के बाद आज तक हज़ारों लोगों ने अपने महदी होने का दावा किया। आप बड़े मज़े की बात सुनेंगे, इस वक्त ईरान की जेलों के अंदर
574 लोग ऐसे कैद है जिनका ये जुर्म है कि उन्होंने अपने महदी होने का दावा किया है। और हमारे इस मुल्क के अंदर आज से 600 साल पहले एक बुज़ुर्ग गुजरे थे, शेख मोहम्मद जौनपुरी। उनके मानने वाले उन्हें महदी कहते हैं क्योंकि उनकी ज़बान से निकला था अनल महदी। और आज वो फितना फितने महदवियत पूरे मुल्क के अंदर फैला हुआ है। हालांकि ये महदी वो महदी नहीं है जो जिस महदी के बारे में मेरे नबी ने फरमाया। मेरे नबी ने जिस महदी के बारे में फरमाया, उस महदी के ज़माने के अंदर दुनिया के अंदर काना दज्जाल आएगा और वो महदी पूरी दुनिया के मुसलमानों को जुल्म व सितम से निकालेंगे। ये तयशुदा बात है, इसीलिए याद रख लें कि वो महदी अभी आए नहीं। अगर हमारी ज़िंदगी में वो महदी आएंगे तो हम अल्लाह ताला से अपनी मखसूस दुआओं में ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हज़रत महदी के हिरावल दस्ते का पहला फ़ौजी हमें बनाएं, हज़रत के खादिमों में से अदना खादिम हमें बनाएं। और दूसरे बुज़ुर्ग सय्यदुना ईसा अलैहिस्सलाम, जिनके बारे में ईसाई कहते हैं कि उनका मर्डर हुआ और उनको सलीब पर चढ़ा दिया गया, और उनके बारे में मेरा रब कहता है वमा कतलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिहा लहुम, न सय्यदुना ईसा अलैहिस्सलाम का मर्डर हुआ, कतल हुआ, न उनको सूली पर चढ़ा दिया गया, बल्कि मामला इन लोगों के ऊपर मुश्तबे हो गया। फिर सय्यदुना ईसा अलैहिस्सलाम गए कहाँ पर? अल्लाह का कुरान कहता है बर्रफ़अहुल्लाहु इलैह, अल्लाह ताला ने सय्यदुना ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर उठाया। और अल्लाह ताला का वादा है इद क़ाल अल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़ीका वराफ़िउका इलैया व मुतहिरु का, अल्लाह तबारक व तआला का यह वादा है कि ईसा में तुझे मेरे पास बुलाऊंगा, उसके बाद दुनिया में तुझे भेजूंगा, उसके बाद सय्यदना ईसा अलैहिस्सलाम को मौत तबीई आएगी। और जब सय्यदना ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाएंगे, इस दुनिया के अंदर रूए ज़मीन का सबसे बड़ा फितना रोनुमा होगा। ऐसा फितना जिस फितने के बारे में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने और बयान करते हुए फरमाया कि दुनिया के अंदर जितने पैगंबर आए हैं, हर पैगंबर ने अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने के बारे में आगाह किया, बाखबर किया। सहाबा इकराम घबरा गए उसके फितने के बारे में सुनकर। अल्लाह के नबी ने तसल्ली देते हुए कहा कि इत्मीनान रखो, अगर दज्जाल मेरे होते हुए आएगा मैं उससे निमट लूँगा, और अगर दज्जाल मेरे बाद आएगा तो तुमको दज्जाली फितनों से बचने के लिए क्या करना है। मेरे नबी ने बाज़ाब्ता एक पैकेज दिया, बाज़ाब्ता कुछ वज़ाइफ बताए मेरे नबी ने। सूरह कहफ़ के वजीफ़े दिए गए, सूरह कहफ सुबह और शाम पढ़ने के लिए, उसके इब्तदाई और आखिरी रुकू को, और हर जुमा को सूरह कहफ पढ़ना, और क्या क्या चीज़ें हैं वो तफसील है, आप उलमाए किराम से वो तफसील को मालूम करें, ये मौका नहीं है। मुझे बहुत जल्द अपनी बात को चंद मिनटों के अंदर समेटना है। तो दज्जाल आएगा, उसको ख़त्म करने के लिए सय्यदना ईसा अलैहि सलाम आएंगे। मुसलमान जब कुस्तुंतुनिया के अंदर होंगे और वहाँ से सय्यदना इमाम महदी मुल्क शाम को जाएंगे और सफ़ेद मीनारा मस्जिद में इमाम महदी फजर की नमाज के लिए आगे बढ़ेंगे और मौज़िन साहब इकामत दे चुके होंगे, अचानक लोगों में ये अफवाह फैलने लगेगी कि सय्यदना ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ ला रहे हैं। दुनिया वाली दुनिया देखेगी और वहाँ मौजूद मोमिनीन ईमान वाले देखेंगे कि सय्यदना ईसा अलैहिस्सलाम मस्जिद के सफ़ेद मीनारा पर से उतर रहे होंगे, दो फरिश्तों के कंधों पर सहारा दिए होंगे और ऐसे ताज़ा होंगे, बालों से ऐसा पानी टपक रहा होगा जैसा हज़रत ने अभी गुस्ल किया। हज़रत तशरीफ़ लाएंगे, हज़रत के एहतराम में सय्यदना इमाम महदी पीछे हट जाएंगे और ये कहेंगे कि हज़रत आप नमाज़ पढ़ाइए। सय्यदना ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे कि आपके लिए इकामत दी जा चुकी है, आप ही को नमाज़ पढ़ाना है। चुनाचे फजर की नमाज की जमात फरमाएंगे सय्यदना इमाम महदी। नमाज के बाद मुसलमान सय्यदना ईसा अलैहिस्सलाम से मिलेंगे, अचानक बाहर वबा फैल जाएगी, आवाज़ फैलेगी और शोर मचेगा कि दज्जाल आज आ गया। जब मस्जिद का दरवाज़ा खोला जाएगा वहाँ पर 70,000 यहूदी और उनका लीडर दज्जाल होगा। वो दज्जाल काना दज्जाल, काना दज्जाल एक शख्स होगा, वो एक इंसान होगा। ये बात आपको इस वजह से भी जहन में रखनी चाहिए कि मौजूदा आपके औरंगाबाद के करीब जो फितना है, पड़े गाँव के अंदर शकील बिन हनीफ के मानने वाले
उसके चमचे वहाँ पर अड्डा बनाए हुए हैं, वो उसे ईसा अलैहिस्सलाम का दर्जा देते हैं, उसे ईसा मान बैठे हैं। और ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल के खात्मे के लिए आएंगे। दज्जाल एक इंसान होगा और एक आँख का काना होगा, अंधा होगा, और उसकी आँख अनार के दाने के बराबर दाने के जैसी होगी। ईसा अलैहिस्सलाम उसका कत्ल करेंगे। लेकिन ये शकील बिन हनीफ और उसके मानने वाले कहते हैं कि अल्लाह के नबी ने जिस दज्जाल के बारे में फरमाया वो दज्जाल इंसान नहीं होगा, बल्कि वो दज्जाल एक सिस्टम होगा। और हमारे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वो इस दुनिया के अंदर दज्जाली सिस्टम को ख़त्म करने के लिए आए हैं। वो दज्जाली सिस्टम को भी क्या ख़त्म करेंगे, वो अंदर बैठे हुए हैं। सगदिना ईसा अलैहिस्सलाम अंदर नहीं बैठेंगे, चुनाचे यहूदियों की क़ियादत करता हुआ दज्जाल आएगा, मस्जिद का दरवाज़ा खोला जाएगा, दज्जाल सगदिना ईसा अलैहिस्सलाम को देखकर भागने लगेगा, वहाँ से इतना भागेगा, कुर्बान जाइए सादिक मुखबिर सादिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों पर, मेरे नबी ने फरमाया कि दज्जाल का मुकाबला होगा और दज्जाल को दौड़ाएंगे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। वो जान छुड़ाकर भागने को देखेगा और एक मकाम पर पहुँचेगा जिस मकाम के बारे में मेरे नबी ने फरमाया कि वहाँ दज्जाल को सगदिना ईसा अलैहिस्सलाम कत्ल करेंगे। उस मकाम का नाम भी मेरे नबी ने बताया, उस मकाम को मकाम लुद कहा जाता है, बाब लुद कहा जाता है। इस वक्त इसराइल का इंटरनेशनल जो डेविड बिन गोरियान एयरपोर्ट है, उस एयरपोर्ट का जो बाबुद दाखिला है उसी का नाम है मकाम लुद। याद रखो मुसलमानों, आइडेंटिफाई कर लो, यही वो जगह होगी, यही वो मकाम होगा जिसकी निशानदही मुखबिर सादिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। वहाँ सगदना ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल का खात्मा फरमाएंगे, दुनिया से सलीब का खात्मा होगा, खिंजीर को ज़ुबा कर दिया जाएगा, शराब पूरी दुनिया से ख़त्म कर दी जाएगी और खिलाफत आला मिनहाज नबुव्वा पूरी दुनिया के अंदर कायम होगी। सगदना ईसा अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में सगदना इमाम महदी वफात फरमाएंगे। फिर सगदना ईसा अलैहिस्सलाम का निकाह होगा, औलाद होगी, हज़रत का इंतकाल होगा और वह हुजरे शरीफा जहाँ आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सब्ज़ गुम्मत के साए में आराम फरमा रहे हैं, उसके अंदर आका के साथ सगदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, उनके बाजू में सगदना उमर फ़ारूक, हज़रत शेखैन की कब्रें हैं एक जगह वहाँ पर मौजूद है जहाँ सगदना ईसा अलैहिस्सलाम की तदफीन होंगी। ये तो वो बातें हैं जो अहादीस के अंदर मेरे नबी ने कुल्लम कुल्ला बता दिया। और अहले सुन्नत वल जमात का ये अकीदा आज भी अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है। लेकिन क्या वजह है कि हम में से बहुत सारे हमारे ही भाई, कलमा पढ़ने वाले, नबी को मानने वाले, शकील बिन हनीफ जैसे दज्जाल को ईसा मान बैठे हैं। और एक फितना पाकिस्तान से उठा था, गौहर शाही का फितना, उसने अपने महदी होने का दावा किया, वो तो मर गया और वासीले जहन्नम हुआ। आज उसका खलीफा लंदन के अंदर बैठा हुआ है, यूनुस अल गौहर नाम से। इस वक्त हमारे पूरे इलाके के अंदर हज़ारों नहीं बल्कि लाखों की तादाद में भोले भाले मुसलमान उसके दीवाने बन रहे हैं, उसकी चिकनी चपटी बातों के ऊपर ईमान ला रहे हैं। वो मनमानी तफसीर करता है, अपनी मन की बातें बताता है, बड़ी बड़ी छोड़ने लगता है, फेंकता है, लोग उसके ऊपर ईमान ला चुके। ये जो यूनुस अल गौहर है, एक जगह पर उसने कहा, उसका वीडियो मेरे पास अभी भी मौजूद है, मैं आपको बता सकता हूँ, उसने कहा कि हमारे जो गुरु थे रियाज अहमद गौहर शाही, उनकी मुलाकात लंदन के अंदर अमेरिका के अंदर एक होटल में ईसा अलैहिस्सलाम से हुई। और अभी उसका एक नया वीडियो आया जिसके अंदर उसने ये दावा किया कि मैं मलेशिया के अंदर गया था, मलेशिया के अंदर दो ट्यून टावर्स है, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं जिसे पेट्रोनास टावर कहा जाता है। कहने लगा कि मैं वहाँ से गुजर रहा था तो मैंने देखा कि सामने एक बुजुर्ग गुदड़ी पहने हुए आए, उनकी मेरी एक मिनट की बातचीत हुई तो पता चला कि वो ईसा अलैहिस्सलाम है। क्या मजाक है, उसके गुरु की मुलाकात ईसा अलैहिस्सलाम से अमेरिका के अंदर होटल के अंदर होती है और इसकी मुलाकात मलेशिया के अंदर होती है। और ये खुद कहता है अपने गुरु घंटाल के बारे में कि वो खुद ईसा है, बल्कि आगे चलकर उनका दावा यहाँ तक पहुँच चुका, वो ये कहने लगा कि सरकार रियाज अहमद गौहर शाही के दुनिया में आने के बाद अगर कोई मुसलमान कलीमे की दावत देता है या कलीमे का इकरार करता है तो रुई ज़मीन पर उससे बड़ा काफिर कोई और नहीं हो सकता। ये रियाज अहमद गौहर शाही के मानने वालों के अकीदे हैं। और उनका जिक्र, क्या जिक्र कराते हैं वो, कुत्ता हूँ मैं, कुत्ता हूँ, गौहर शाही का कुत्ता हूँ, ऐसा वो जिक्र कराते हैं। आपके तेलंगाना के करीबी इलाके के अंदर, इस इलाके से बिल्कुल करीब में
ऐसा बहुत कुछ चल रहा है, लोग खानकाहों के नाम पर भोले भाले मुसलमानों को गिरफ्तार कर कर। इसीलिए मेरे भाइयों, मेरी बात ख़त्म करने से पहले मैं जौला पंचाल के हमारे गयूर मुसलमानों से अपील करूंगा, यहां के भाइयों और बहनों से मैं अपील करूंगा कि आपका ये जो जौला पंचाल है, ये बड़ी तारीखी सरजमीन है, ये वलियों का मुकाम है, यहाँ पर हज़रत सैयद शाह इब्राहिम कादरी रहमतुल्लाह अलैह का मस्कन है। और आज मुझे पता चला कि हज़रत के चार बेटे थे और उन्हीं की औलाद में ये जौला पंचाल के सारे लोग हैं। मेरे भाइयों, आपकी निस्बतें ऊंची है, आपका ताल्लुक बुजुर्गान दीन से है, आप ये कहाँ भटकते फिर रहे हो? आप उलमाए किराम की कदरदानी करो, जो उलमा आपके पास आ रहे हैं उनसे सही दीन सीखो, सही अकीदा सीखो। याद रखो, जैसा आज आप सैयद इब्राहिम कादरी रहमतुल्लाह अलैह को याद कर रहे हैं, कल आपकी नस्लें इन उलमा को याद करेगी। क्या मौलाना नसरुल्लाह खान रहमानी, अल्लाह ताला उनके उम्र इकबाल को बुलंद करे और उनके नशानात कदम को आम उताम करे, उनकी फिक्रों को आम करे, कल जब ये दुनिया से गुजर जाएंगे, हम सबको इस दुनिया से जाना है, तो क्या आपकी नस्लें उनका मज़ार बनाएगी और उनके बारे में ये कहेगी कि ये बड़े अल्लाह वाले हैं? ये मुस्लिम कौम भी बड़ी अजीब है, बल्कि बर्रे सगीर एशिया के लोगों के बड़े अजीब दिमाग है कि ये लोग जिंदा लोगों की कदर नहीं करते, मुर्दा वलियों की परस्तिश करते हैं, मुर्दा वलियों के कब्रों की पूजा करते हैं, मुर्दा वलियों के ऊपर इनका अकीदा है। अरे मौजूदा दौर के जो उलमा हैं, जो फितनों से लड़ रहे हैं, हालात का मुकाबला कर रहे हैं, आपकी नस्लों के दीन और ईमान की फिक्रें कर रहे हैं, बिल यकीन ये उलमा मौजूदा दौर के औलिया इकराम हैं, उनकी कदर कीजिए। जौला पंचाल के लोगों से मेरी एक छोटी सी गुजारिश है, आपका छोटा भाई आपसे गुजारिश करने के लिए आया, मौलाना नसरुल्लाह खान रहमानी माशाल्लाह ये मौजूदा दौर के अहल हक उलमा इकराम के मंजूर नज़र है, अहल दिल अकाबरीन के मंजूर नज़र है, उनकी फिक्रों को आपके इलाके के अंदर आम व ताम करना चाहते हैं, आप उनका शाना बशाना चलने के लिए कमर बस्ता हो जाइए। मैं जौला पंचाल के नौजवानों से गुजारिश करूँगा, उठो नौजवानों और अपने जज्बात को कुर्बान करो, ख्वाहिशात को कुर्बान करो, मोबाइलों के चक्कर में अपने मुस्तकबिल को तबाह मत करो, कुछ ऐसा काम करो उलमाए हक्कानियीन, उलमाए रब्बानियीन की निगरानी में, जिससे हमारी आइंदा आने वाली नस्लों का दीन और ईमान महफूज हो जाए। मेरे भाइयों, बड़ा नाजुक दौर है, हर तरफ से मुसलमानों के दीन और ईमान को निशाना बनाए जाने वाली बातें हो रही है, बच्चों को इंग्लिश मीडियम कॉन्वेंट स्कूलों को भेजते हैं, सूर्य नमस्कार की बात आती है, वंदे मातरम की बात आती है, सरस्वती की वंदना की बात आती है, भारत माता के जय के नारे लगाने की बात आती है, हम क्यों उन बातों को निगलेक्ट करते हैं, क्यों नज़रअंदाज करते हैं? इस वजह से कि उन बातों का हमारे मजहब से टकराव होता है। हम मुसलमान इस मुल्क के वफादार हैं, मजीद कोई कुर्बानी देने की ज़रूरत नहीं, हमारे अकाबिर ने बड़ी कुर्बानियाँ दी, ये मुल्क ऐसा ही आज़ाद नहीं हुआ, हज़ारों उलमाए किराम शहीद हुए, लाखों मुसलमानों ने जानों के नजराने दिए और इंशाअल्लाह आइंदा भी देंगे, यही उलमा आएंगे, यही मुसलमान आएंगे, मगर मुसलमान अपना ईमान देने के लिए तैयार नहीं, दीन देने के लिए तैयार नहीं। एक तरफ अरबाब इक्तदार हमसे हमारा ईमान छीनना चाहते हैं और दूसरी तरफ ये ईमान के लुटेरे ईमान का लुबादा ओढ़कर कुरान और हदीस का गलत सहारा लेकर हमारे दीन और ईमान को निशाना बनाना चाहता है। मेरे भाइयों, ये दीन हमारे लिए बड़ा सरमाया है, ईमान बड़ी नेमत है, इसीलिए अकायद का तहफ्फुज़ करना हम सब मुसलमानों की बड़ी जिम्मेदारी है। मैं हमारे अकाबिर के मलफूजात का मुताला कर रहा था तो एक बुज़ुर्ग की बड़ी कीमती बात पढ़ने में आई, मैं उस बात को नकल कर, चूँकि आप भी हज़रत सैयद शाह इब्राहिम कादरी रहमतुल्लाहि अलैह की औलाद में हैं और हम सारे उलमाए देवबंद स्टेज पर जो अकाबिर जो उलमा हुफाज बैठे हुए हैं, हम सब औलिया किराम के कदमों की धूल है, औलिया किराम हमारे सरों का ताज है। हमारे बुजुर्गान दीन में एक बुज़ुर्ग गुजरे हैं, हज़रत ख्वाजा अहरार कुद्दीस सिर्रहू, ख्वाजा नासिरुद्दीन उबैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाहि अलैह, हज़रत ख्वाजा उबैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाहि अलैह अकायद के सिलसिले में उन्होंने एक बड़ी पते की बात बताई, मैं वो बात आपके सामने बताकर अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। हज़रत फरमाने लगे कि अगर तमाम अहवाल व मवाजीद हमें दे दिए जाए और हमारी हकीकत को अहले सुन्नत वल जमात के अकायद के साथ आरास्ता ना करें, यानी अल्लाह ताला अगर हमारे अंदर बहुत से कमालात दे दे, बहुत सी शाब्दाबाजियाँ हमारे अंदर आ जाए, करामतें हमारे अंदर आ जाए, आजकल लोग करामतों को हक समझते हैं ना, करामतें हक होने का मियार नहीं है, लेकिन बुजुर्गान दीन से करामतें हो जाती है।
जैसा अंबियाए किराम से मौजज़ात का ज़ुहूर होता था, औलियाए किराम से करामतों का ज़ुहूर होता है। अगर दुनिया के अंदर कोई आदमी, हज़रत ख्वाजा नासिरुद्दीन उबैदुल्लाह हरार फरमा रहे हैं कि अगर अल्लाह ताला हमें बहुत से कमालात दे दे, हमारी कैफियतें ऊंची से ऊंची होते होने लगे, लेकिन अल्लाह ताला हमसे अहले सुन्नत वल जमात के अकीदों को छीन ले, अल्लाह ताला अगर हमसे अहले सुन्नत वल जमात के अकीदों को छीन ले, तो समझ ले कि हम पूरी दुनिया में खसारा उठाने वालों में से एक है। तो बुज़ुर्गान दीन के नज़दीक, हमारे अकाबिर के नज़दीक ये सारी चीज़ें मायने नहीं रखती। आजकल लोग दीवाने बने हुए हैं शाबदाबाजियों को देखकर। वो काम तो बातिल के मजहबी पेशवा भी दिखाते हैं, किसी की करामत देखकर मुतासिर होने की ज़रूरत नहीं है। हज़रत थानवी रहमतुल्लाहि अलैह ने शेख किसको बनाना चाहिए, हज़रत ने 10 शरायत लिखे, उसमें से 3-4 शरायत मैं आपको बताता हूँ। हज़रत ने कहा कि आपका पीर, आपका मुर्शद, आपका शेख या आपके वली ऐसे बुज़ुर्ग होने चाहिए जिनका अकीदा सही हो, जिनका अकीदा नबी, सहाबा और पूरे तारीख़ इस्लाम के जितने बुज़ुर्गान दीन हैं उनके अकीदे के जैसा होना चाहिए, और दूसरा उनकी ज़िंदगी के अंदर दीन पर अमल करने वाले हो। अल्लाह माफ़ करे, ये पीरी मुरीदी की दुकान चलाने वाले बहुत से ऐसे हैं जो नमाज़ों को माफ़ करा कर बैठे हुए, नमाज़ों को माफ़ करा कर बैठे हुए हैं, और बेपर्दा औरतों से मुआनका करने में भी कबाहत महसूस नहीं करते। इसीलिए हज़रत थानवी रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया, आपका पीर, आपका मुर्शद, आपका शेख ऐसा आदमी होना चाहिए जो 100% सुन्नतों पर अमल करने वाला हो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर अमल करने वाला, और तीसरी चीज़ उसकी बातों को सुनकर अल्लाह की मोहब्बत दिल में बढ़नी चाहिए, उसकी सोहबत में बैठ कर अल्लाह ताला का ताल्लुक़ हमारे दिलों के अंदर पैदा होना चाहिए, और उसके चेहरे को देखकर अल्लाह याद आना चाहिए। ये 2-4 अगर अलामतें हम किसी पीर को ढूंढने से पहले, किसी मुर्शिद को तलाश करने से पहले, अगर ये 2-3 अलामतें अगर हम सामने रखेंगे, और साथ ही साथ हज़रत ने ये भी फरमाया कि वो दीन का इल्म बकदर ज़रूरत जानने वाला हो, शरीयत के बारे में उसको इल्म हो। ये जितने धोखेबाजों के चक्करों में हमारी कौम पड़ी हुई है, उनको दीन के नाम पर कुछ भी नहीं मालूम, खाली बेवकूफ़ बना रहे। तो मेरे भाइयों, ये बड़ा नाजुक दौर है, हम सबको अपने अकायद का तहफ़ करना है, अपने अकायद के साथ साथ हमारी आने वाली नस्लों के दीन और ईमान की भी हमें फ़िक्रें करनी है। उन्हीं फ़िक्रों को आम उताम करने के लिए, उन्हीं फ़िक्रों का पैगाम आप तक पहुँचाने के लिए आज का ये अज़ीम शान इजलास रखा गया था। अल्लाह तबारक व ताला हम सब की हाज़िरी को बेहद कबूल फ़रमाए। अल्लाह ताला मुझे और आपको और सारी उम्मत मुहम्मदिया को इल्म सही और अमल सालेह की तौफ़ीक अता फ़रमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।